भगवान ने इतनी परीक्षा ली, सांस में दिक्कत दी, पैर तोड़ दिए, बट भगवान ने अपने पास बुला ही लिया। गाइस जन्नत देखो, सुबह के 3 बज रहे हैं, बर्फ़ हटा रहे हैं। ये देखो, चेक करो भाई। अभी भी स्नोफॉल हो रही है। हाँ, सो हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो कैसे हैं आप लोग? तो भाई अभी हम रुके हैं बेस कैंप में केदारनाथ के, जो गवर्नमेंट की तरफ से बेस कैंप बना रखे, वहाँ रुके हैं कैंप वगैरह में। तो भाई इतनी ज़्यादा बर्फ़बारी हो रही है, इतनी ज़्यादा स्नोफॉल हो रही है, बहुत ही ज़्यादा स्नोफॉल हो रही है भाई। मैं तो कहूँगा भाई अपनी तरफ से कि भाई अभी तक तुम भाई मत ही आओ केदारनाथ, अभी मत ही आओ, बिल्कुल मत आओ, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्नोफॉल, एक तो स्नोफॉल, एक बारिश और एक फिसलन बहुत ही ज़्यादा हो रखी है। ऊपर हमको जाना आज था, ऊपर केदारनाथ में ऊपर रेड अलर्ट कर दिया, और रेड अलर्ट करते ही बंद कर दिया। तो फिर हमको बेस कैंप में फटाफट रुकना पड़ा। और बेस कैंप में ऐसा ही है, कुछ इतना ज़्यादा खास नहीं है, ठंड इतनी ज़्यादा लग रही है और यहाँ से पानी गिर रहा है। हाँ बोलो। और भाई अभी वॉशरूम जा रखे हैं, और यहाँ फ्रेश करने का भी कोई सुविधा ढंग की सुविधा नहीं है। और बाकी तो बाबा की कृपा रही तो ऊपर पहुँच जाएंगे, दर्शन करा देंगे। और सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत है, बहुत ही ज़्यादा दिक्कत है। हवा देखो कैसे चल रही है। बाकी अभी 3 बज रहे हैं, थोड़ी देर लेटते हैं, नींद नहीं आ रही थी क्योंकि फ्रेश ढंग से नहीं होता मैं। अब फ्रेश हो गया, अब थोड़ा सा लेटते हैं, फिर चलते हैं ऊपर बाबा के पास, ठीक है। और बाकी हमने 3 रज़ाई ओढ़ रखी है, और ये एक गद्दा देते हैं बस ये वाला, इसके ऊपर एक ये डालते हैं, फिर ये रज़ाई डालते हैं। रज़ाई तो हमने खुद डाली है। भाई सुबह का मॉल देखो, ये देखो, चेक कर। इसके पीछे तो वहाँ ही मंदिर है, बस जहाँ वहाँ जाओगे तो वही मंदिर है। अभी यहाँ से 4 किलोमीटर है, वैसे लग रहा है दूर है। 5 है, 4.5 5। गाइस बहुत कीचड़ हो रही है, देखो यहाँ पर कीचड़ फिसल रहे हैं हमने यहाँ पर, और बहुत ठंड और सांस लेने में दिक्कत बहुत ज़्यादा। बट जाना तो है ही भाई, इनकी बहुत हिम्मत है भाई इन लोगों की। और आज ग्लेशियर पिघलने का भी डर है, देखो क्या होता है। भाई जाने वाला है बस 3 किलोमीटर और, वहाँ पर है, उधर जाना है। चलो लेट्स गो। ग्लेशियर है भाई, यहाँ पर साफ भी करते हैं बर्फ को, ठीक है। और चेक करो, आने वाले वहाँ जाना है। चलो लेट्स गो। यहाँ से ना गिरने का भी डर है, तो यहाँ से फिसलन है, तो यहाँ खाई है, तो भाई आराम से आना जो भी आएगा ना। बाकी चेक करो भाई कितना प्यारा लग रहा है। क्या भाई 2 किलोमीटर चढ़ा, थक गया। व्यू देख के ना थकान दूर जा रही है, होठ भी सूज रहे हैं। एक चीज दिखाता हूँ, ये देखो, वो ग्लेशियर बन रखा है, कभी पिघल सकता है। यहाँ भी पिघल गया था, ये रहा ग्लेशियर, यहाँ से गिरा था। अब हम ब्रेकफास्ट कर रहे हैं,
पराठा और चाय। ठीक है, अब खाते हैं इसको। ये केदारनाथ 2.5 किलोमीटर रह गया बस। थक गए यार। मौसम ख़राब हो गया वापस, बारिश और स्नोफॉल वाला। ये पुराना वाला रास्ता था जब आपदा आई थी 2013 में। और ये देखो घर देख रहे हो, उसके ऊपर पत्थर गिर गया, देखो दिख रहा होगा तुमको थोड़ा थोड़ा। और ये रास्ता बहुत छोटा था पहले, ये हमारे वहाँ से ख़त्म हो गया। और जो ये वाला रास्ता है ना, बड़ा हो गया ये। और हल्की हल्की स्नोफॉल भी हो रही है। चलो, स्नोफॉल होने लग गई है हल्की हल्की। और तुमको एक चीज़ दिखाता हूँ, वो बैठे हमारे महादेव, दिख रहा होगा छोटी सी। और ये चेक करो भाई, सही बताऊँ, यहाँ पर आते ही सारी थकान वकान सब कम हो गई बहुत ज़्यादा। पर हिम्मत नहीं आ रही, बस आने वाला है। ज़्यादा से ज़्यादा 1 किलोमीटर होगा बस। बाकी ये छोटे छोटे कैंप लगा रखे हैं लोगों ने अपने अपने। और एक चीज़ दिखाता हूँ, नदी है ये, जो बर्फ़ का पानी पिघल जाता है ना, यहाँ आता है। और वो जा रहा है हेलीकॉप्टर, वो रहा हेलीपैड। तो यार ये हेलीपैड है, यहाँ पर हेलीपैड आता है। और यहाँ से बस 1 किलोमीटर, आधा किलोमीटर दूर है बस केदारनाथ। देखो हेलीपैड आने वाला है, देखो स्नोफॉल भी हो रही है हल्की। तो भाई ये हेलीपैड जाओ। So guys, finally reach. Guys, भगवान ने इतनी परीक्षा ली, सांस में दिक्कत दी, पैर तोड़ दिए, बट भगवान ने अपने पास बुला ही लिया। पूरा इतना अच्छा लग रहा है ना। इतने सालों से, 2-3 साल से बोल रहा चलो चलो चलेंगे चलेंगे। प्लान बनता था, ख़राब हो जाता था, बट इस बार प्लान बन गया और प्लान सक्सेस हो गया। बोला नहीं जा रहा मेरे से यार। सिनेमैटिक चेक करो, सिनेमैटिक्स। शिव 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 शिव